हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। वेलकम बैक टू माय मिनी रेसिपी। मेरी रेसिपी में है बीटरूट रायता, जो मेरे यहाँ बहुत बनता है, बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। कुछ भी नहीं पड़ता नमक और चाट मसाला के अलावा। आप देख सकते हो, सिंपल सी रेसिपी है, फॉलो करिएगा। पसंद आए तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कैसा बना आपका। और इसमें कुछ ज़्यादा इंग्रेडिएंट लगे नहीं हैं, जैसे मैं जीरा ये सब दिखा रही हूँ आपको, ये सब लगेंगे। सिंपल सा छौंक लगा के बीटरूट रायता बन जाता है, बहुत टेस्टी होता है। एंजॉय। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ फॉलो करिएगा, शेयर करिएगा, लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा। फॉलो फॉर मोर। बाय।